हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगी कि वॉशिंग मशीन में अलग-अलग प्रकार के कपड़ों की किस प्रकार से धुलाई की जाए। सबसे पहले कपड़ों को छांट लें, जैसे सफ़ेद और हल्के रंग के कपड़े, काले और गहरे रंग के कपड़े, टी शर्ट्स और डेलिकेट कपड़े, घर की चादरें और टॉवल्स और जीन्स को छांट लें। सफ़ेद और हल्के रंग के कपड़ों के लिए आप एरियल, सर्फ एक्सेल या अन्य वॉशिंग मशीन के पाउडर या लिक्विड का इस्तेमाल करें। वॉशिंग मशीन की बकेट में पाउडर या लिक्विड डालकर मशीन को स्टार्ट करें और सोप मोड को चुनें। सफ़ेद और हल्के रंग के कपड़े जल्दी और ज़्यादा गंदे हो जाते हैं, इसलिए आप इन कपड़ों को 3-4 घंटे के लिए सोक कर सकते हैं। अगर कपड़ों पर दाग है तो वैनिश लिक्विड का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर कमीज के कॉलर ज़्यादा गंदे हो तो कपड़ों को 10 मिनट सोक करने के बाद आप अगर चाहें तो हल्के ब्रश से इन्हें साफ कर सकते हैं। काले और गहरे रंग के कपड़ों को वॉश करते हुए उनके रंग और चमक ना खराब हो, इसलिए हमेशा अच्छे वॉशिंग लिक्विड का ही इस्तेमाल करें। मैं आपको इजी लिक्विड डिटर्जेंट की ही सलाह दूंगी। ये कपड़ों के रंग और चमक दोनों को बरकरार रखता है। गहरे रंग के कपड़ों को सोक नहीं करना है, इसलिए क्विक मोड का ही इस्तेमाल करेंगे। हल्के रंग के टी शर्ट और अन्य डेलिकेट कपड़ों के लिए भी हम इजी डिटर्जेंट का ही इस्तेमाल करेंगे। ऐसे कपड़ों की रंग और चमक बरकरार रहे, इसलिए क्विक मोड का ही इस्तेमाल करेंगे। आप चाहें तो डेडिकेट मोड का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। टॉवल्स और बेडशीट की धुलाई के लिए हमें सेम प्रोसीजर 1 को ही फॉलो करना है। जीन्स की धुलाई के लिए इजी डिटर्जेंट और सोप मोड ऑप्शन को ही चूज करना है। अगर जीन्स ज़्यादा गंदी है तो प्रोसीजर 1 को फॉलो करें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, ताकि आपको हमारे वीडियोस अपलोड होते ही तुरंत जानकारी मिल जाए। धन्यवाद, शुक्रिया।